तो अब पेट भरा ना तेरा? पेट भर गया, पैर दर्द हो रहा है, पेट भर गया, पैर दर्द कर रहा है तब अब तो उसके लिए भाई तुमको चरण बाबू के गाड़ी से ही चलना होगा। चरण बाबू गाड़ी समझता है? व्हीकल ये रहा चरण बाबू। ये तो यहाँ आके तुमको कैसा लगा ऋषभ? मजा आया? मजा तो नहीं आया, नहीं आया? नहाने में मजा आया? वहाँ थोड़ा मजा आया, नहाने में इसको मजा आया। तो हम लोग जिस समय पहुँचे थे ना उस समय खाली था, इसलिए मजा आया। तो आई होप ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो जो न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। बाय बाय, गुड नाइट, हैव अ नाइस डे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। और कल हमारी ट्रेन है। और कैसे जाने का तरीका